अभी तुम्हें मेरी कोई कदर नहीं होगी, क्योंकि अब तुम न जाने कौन सी झूठी चाहतों की दुनिया में गुम हो। मुझे तो बस इतना कहना है कि तुम्हारे सपने हजार है और मेरे हर सपनों में बस तुम हो। पर देखना एक दिन ये झूठी चाहतों का पर्दा तुम्हारी आंखों से हटेगा। उस दिन कौन अपना और कौन पराया साफ साफ दिखेगा। ये तो तुम अब भी समझती हो, पर न जाने क्यों चुप हो। मुझे तो बस इतना कहना है कि तुम्हारे सपने हजार है और